हेलो फ्रेंड्स, देखिए मेरा इसका ऑर्डर का मस्त तो चल रहा है यहाँ पे रोड कटिंग में। अभी गाड़ी लोड हो रहा है। भाई दोस्त मशीन चला रहा है। सब रोड कट रहा है। ये रोड कट के ये न्यू रोड बना है, ये चालू कर दिया गया है पब्लिक के लिए। ये कट रहा है, हमारा गाड़ी लोड हो गया है। अब दूसरा गाड़ी लगेगा लोड।